रेनू, आज काफ़ी लंबा दिन था यार, बहुत थक गया हूँ। प्लीज़ कुछ रिफ्रेशिंग और हेल्दी बना दो। ओके, तुम्हारे लिए भी मिल्टन अप्लायंसेस के केटल में ग्रीन टी बना देती हूँ। ये मिल्टन केटल तो काफ़ी स्मार्ट लग रहा है। है ना? डेली यूज के लिए ना एकदम परफेक्ट है। स्टेनलेस स्टील से बना है और इजी टू क्लीन भी है। ऑटो ऑफ एंड कूल टच बॉडी के साथ सेफ्टी का पूरा ध्यान रखा गया है। ये लो और फ्रेश हो जाओ। तुम्हारे लिए और एक हेल्दी सरप्राइज है। ये मिल्टन अप्लायंसेस का गो इलेक्ट्रो कुकर है। स्टील से बना है और मल्टी फंक्शनल भी है। एग्स, सूप्स, राइस और भी काफी चीजें इजीली बन जाती है। प्लस टेम्परेचर कंट्रोल नॉब भी है इसमें। मिल्टन तो तुम्हारी तरह ही ख्याल रखता है। हमेशा।